Hello students, good morning. So today we are going to learn one poem. It is about your favorite thing. What it would be? Yes, you can see on the screen. It is about kite. So name of the poem is Flying Kite. It is written by Frank Dempster Sherman. Okay, so now let's see the poem and the introduction about the author. This is picture, this is photograph of Frank Dempster Sherman, the poet. And let's know more about him. He was an American poet. He has written several books of poetry such as Lyrics for a Lute, Little Folk Lyrics and Lyrics of the Joy. Now this poem is about imagination. Imagination ke baare mein ye poem hai. One boy want to become kite. One boy wants to become kite and he wants to take an experience that kite banke kitna maza aayega. Main ye karunga, main wo karunga, main yahan pe jaunga, main wahan pe jaunga. So let's see actually what he wants to do. So first of all, I'm reading the poem. I often sit and wish that I could be a kite up in the sky and ride upon the breeze and go whichever way I chance to blow. In the next stanza, then I could look beyond the town and see the river winding down and follow all the ships that sail like me before the merry gale. And the last stanza is, until at last with them I came to some place with a foreign name. Okay, so we have done with the reading part. Now let's start with explanation. Open your textbook. In your textbook, you will find this beautiful picturized poem, right? So here, what we can observe, let's see that. Here, there is a very big river and we can see some ships are sailing in the water, birds are flying in the sky. Here, even some more boats are there, they are sailing in the water and the curves, the river is flowing with the curves and so many green trees are there, some homes are there, right? And here one very beautiful thing, what is that? That is our favorite kite. Okay, so let's see the kite. Who is holding this kite? Who is blowing? And if we follow this string, we can see here, yes, one person is there. Okay, so he only wrote the poem. Inhone hi poem likhi hai kite ko fly karte hue ki mujhe ye karna hai, mujhe wo karna hai, etc. So let's look inside the poem. What is written actually? I often sit and wish that I could be a kite up in the sky. I often sit and wish. Main bahut baar baithta hu aur wish karta hu. What is wishing? Could be a kite up in the sky. Ki main sky mein upar tak chahu ek kite banke. And ride upon the breeze and go whichever way I chance to blow. And ride upon the breeze. Breeze ka matlab hota hai chandi hawa. And ride upon the breeze and go whichever way I chance to blow. Suppose hawa aati hai, right? Aap kite ko fly karte ho, hawa aati hai. तो हवा की वजह से आपकी काइट वो कॉन्स्टेंट नहीं रहती है, वो ब्लो होती है, यहाँ पे जाती है, इधर जाती है, उधर जाती है. तो व्हाट राइटर इज टेलिंग, व्हाट पोएट इज टेलिंग, पोएट इज टेलिंग टू अस दैट मुझे ब्रीज में, हवा में इधर उधर जाना है. जहाँ पे मुझे ये हवा लेके जाए वहाँ पे मुझे इधर उधर जाना है. देन आई कुड लुक बियॉन्ड द टाउन, फिर मैं ऊपर से नीचे मेरे टाउन को देखूंगा. आई लुक बियॉन्ड द टाउन एंड सी द रिवर वाइंडिंग डाउन, और वहाँ से वाइंडिंग डाउन मीन्स यहाँ से वहाँ जो एक कर्व है उसके, ये जो रिवर के वेव्स की तरह जो दिख रहा है, तो ये जो वेव्स है उनके यहाँ से वहाँ जाने के लिए कर्व्स, फिर वो मैं देखूँगा. एंड सी द रिवर वाइंडिंग डाउन एंड फॉलो ऑल द शिप्स दैट सेल, और मैं सब शिप्स को भी फॉलो करूँगा. Suppose आप रिवर बैंक पे होते हो और कोई बोट को या शिप को देखते हो, यू कैन नॉट फॉलो दैट, राइट? बिकॉज व्हाट यू हैव टू डू, यू कैन नॉट गो इनसाइड द वाटर. इफ़ यू वांट टू फॉलो दैट, दैट यू हैव टू सिट इन द शिप, तो आपको शिप में बैठना पड़ेगा. बट ये अगर मैं काइट बन जाऊँगा तो मैं ईजीली फॉलो कर पाऊँगा इसको.
लाइक मी बिफोर द मैरी गेल, और मैं एकदम हैप्पीनेस जॉय से ये कर पाऊँगा लाइक मी बिफोर द मैरी गेल अनटिल एट लास्ट विद देम आई केम टू सम प्लेस विद द फॉरेन नेम. अनटिल एट द लास्ट, अनटिल एट लास्ट, लास्ट में मैं क्या करूँगा, आई कम अप विद द सम प्लेस, मैं कोई ऐसे प्लेस पे आऊँगा जो फॉरेन जैसे दिखती है और किसी इसका नाम भी किसी को नहीं पता हो. इट लुक्स लाइक अ फॉरेन कंट्री. मैं ऐसे प्लेस पे मैं आ जाऊँगा लास्ट में, मतलब मैं वापस मेरा जो टाउन है वहाँ पे नहीं आऊँगा, बट आई वुड कम अप विद द प्लेस विद अ फॉरेन नेम. नाउ लेट्स सी दिस वीडियो अगेन, फ्लाइंग काइट, एंड दिस इज द राइटर ऑफ द पोएम. Name is Frank Dempster Sherman. Okay, so you are going to remember the photograph and the poet's name because it can be asked in your examination, right? And you have to remember that he was an American poet. He was an American poet. Okay, so let's get start with the poem. Here one boy is sitting. One boy is sitting and he was just flying the kite and thinking and wishing to become a kite. Okay, देखो ये बैठ के सोच रहा है कि शायद मैं भी kite होता तो मैं ये करता, मैं वो करता, क्या करता. Let's see that. I often sit and wish that I could be a kite up in the sky. मैं sky में kite बन जाता and I ride upon the breeze and go whichever way I chance to blow. मैं जहाँ पे मुझे उड़ने का चांस मिले ये साइड वो साइड में हवा के साथ वहाँ पे ब्लो करता, मैं इसे उड़ता वहाँ पे, राइट. एंड हियर इवन वन अमेजिंग पिक्चर इज देयर अबाउट बोट एंड हाउ दे आर सेलिंग ओवर देयर. देन आई कुड लुक बियॉन्ड द टाउन. फिर मैं क्या करता, ऊपर से मेरे नीचे जो टाउन है वहाँ पे देखता एंड सी द रिवर वाइंडिंग डाउन, और ये रिवर का जो वाइंडिंग डाउन कर्व्स वाले पार्ट है वो देखता एंड फॉलो ऑल द शिप्स दैट सेल. ये जो शिप्स है वो सेल कर रही है वो सब मैं उसको क्या करता, फॉलो करता, उसके पीछे पीछे जाता. लाइक मी बिफोर द मैरी गेल, और मैं एकदम हैप्पीनेस से एकदम एक्साइटेड हो जाता ये करके. सो इट वुड बी अ वेरी सुपर्ब एक्सपीरियंस. एंड लास्ट अनटिल एट द लास्ट विद देम आई केम अप टू सम प्लेस विद द फॉरेन नेम. और मैं इतना दूर जाता, इतना दूर जाता, और मैं कहाँ पर नीचे उतरता, आई कुड बी कैम अप विद द प्लेस विद सम फॉरेन नेम. फॉरेन का कोई नाम होगा वैसे मैं एक वहाँ पर मैं आ जाता. इट वुड नॉट बी लाइक इंडिया जैसा नहीं होता, बट वो एकदम नया प्लेस होता मेरे लिए एंड फॉरेन जैसा वो दिखता. आई कुड कम अप एट दैट प्लेस विद द फॉरेन नेम. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट आर पोएम स्टूडेंट्स. आई होप यू लाइक्ड इट. एंड the most important part is that you have to remember the whole explanation of the poem, because from these stanzas we are going to write down our question and answers. Okay, so aapko poem samajh mein aayegi tabhi aap question and answers likh paoge, because without understanding poem it is not possible to write down question and answer. Is that so? Everybody has to open the textbook and after seeing this video you will have to think in your mind कि अगर आप काइट होते तो आप क्या करते. फिर आप पोएम को रीड करो कि आप ये सब करते, आप बोट का पीछा करते, फिर आप नीचे से अपने ऊपर से अपने टाउन को देखते, फिर आप एक ऐसे स्ट्रेंज वाले सिटी में चले जाते जहाँ पर एटमोसफियर कैसा है, जस्ट लाइक अ फॉरेन कंट्री. ओके, सो इट्स डन फॉर टुडे. गुड बाई स्टूडेंट्स. Before moving to our poem about flying kite, there are some interesting facts about kite. So we are going to know that. So let's start. It's all about, did you know? क्या आपको पता है? So there are some interesting fact about kite जो आपको पता नहीं होगा. Number one, the aeroplane is development of a kite. The one who made aeroplane, it was idea developed from the kite. Number two, the smallest kite in the world which actually flies is 5 mm high. Okay, so 5 mm high it is flying. It was the smallest kite in the world. The largest number of kites flown on a single line is 11,284. This record is held by Japanese kite maker.
So it was the highest number of kite which was flying in single line. Ek hi line mein 11,284 kite, jo kites hai, wo fly kar rahi thi. Matlab, we can know from these fact that kites are not only there in India, right? But it is like spreaded in all over the world. Even this record is made in Japan. Number 4, the longest kite in the world is 1,034 meters, that is 3,394 feet. Okay, so it is the longest kite, 3,394 feet longest. Number 5, there are 78 rules in kite flying in the Thailand. अगर थाईलैंड में जो भी लोग हैं वहाँ पर उनको काइट फ्लाई करनी है तो उनको 78 रूल्स है वो फॉलो करने पड़ते हैं. हाउ स्ट्रेंज. काइट फ्लाइंग वॉज बैन इन जापान इन 1760 में काइट फ्लाइंग को बैन कर दिया था, मतलब कंपलसरी बंद कर दिया था. बिकॉज टू मेनी पीपल प्रिफर टू फ्लाई काइट्स देन वर्क. वहाँ बहुत सारे लोग थे, उनको काम करने से अच्छा काइट उड़ाना अच्छा लगता था. सो उसको क्या कर दिया था, बैन कर दिया था, रिस्ट्रिक्टेड कर दिया था. नंबर 7, द चाइनीज बिलीव दैट लुकिंग एट काइट्स हाई इन द स्काई मेंटेन्स गुड आई साइट. चाइनीज लोग क्या बिलीव करते हैं, काइट ऊपर उठती है वो देखने से हमारी आई की जो क्या बोलते हैं आई साइट है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है, मेंटेन होती है. नंबर 8, काइट्स हैव बीन यूज्ड फॉर फिशिंग, बर्ड्स कैरिंग, फोरकास्टिंग द वेदर. काइट्स को कैसे यूज़ करते थे पहले के ज़माने में, फिशिंग करने के लिए, बर्ड्स को डराने के लिए. सपोज़ कोई फार्म है वहाँ पे क्या करते हैं, बर्ड्स आके ग्रेन्स खा जाते हैं जो उगाए हैं, ग्रोन अप की है वो, तो वहाँ पे काइट्स का यूज़ करते हैं टू स्केयर द बर्ड्स एंड फोरकास्टिंग द वेदर. वेदर के बारे में फोरकास्टिंग करना है कि कितनी कितना विंड है, क्या एटमोसफियर है. सो फॉर द फोरकास्टिंग रीजन दे वर यूजिंग काइट्स. नंबर 9, देर आर ओवन 50 million काइट सोल्ड इन द USA एवरी ईयर. USA में 50 million काइट्स सोल्ड होते हैं एवरी ईयर. ओके, सो आई थिंक कोई स्टूडेंट को ये पता नहीं होगा, दीज आर द फैक्ट्स. काइट्स आर नॉट ओनली इन द इंडिया बट इट इज़ इन द ऑल ओवर वर्ल्ड एंड ऑल द पीपल लाइक टू फ्लाई द काइट्स. Okay, so here we are having one poem about flying kite and the imagination part. So let's see that. After done with explanation of the poem, let's start with the question answer. So I'm explaining question answer of the flying kite poem. Number A, answer these questions. Question number 1. Why does the speaker wish to be a kite? Speaker ko kite kyun banna tha? Why does speaker wish to be a kite? The speaker wishes to be a kite so that he can fly in the breeze and go wherever it takes him. He wanted to fly high in the sky and he wanted to fly in the breeze and go wherever it takes him. जो जैसे भी हवा आती है वो जहाँ भी लेके जाए वहाँ पे उसको जाना है. दैट्स व्हाई ही विशेस टू बी अ काइट. क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट अदर वर्ड डज द स्पीकर यूज फॉर ब्रीज. व्हाट इट डिफरेंस बिटवीन टू. ऑथर ने ब्रीज की जगह पे कौन सा दूसरा वर्ड यूज किया है और दोनों में क्या डिफरेंस है. द ऑथर, द अदर वर्ड इज गेल, मैरी गेल करके आया था पता है आपको. सो अदर वर्ड इज गेल. ब्रीज इंडिकेट्स जेंटल विंड एंड गेल स्टैंड्स फॉर अ वेरी स्ट्रॉन्ग विंड. ब्रीज का मतलब होता है धीरे धीरे से हवा आती है वो, एंड गेल मीन्स व्हेन द विंड कम इन द वेरी स्ट्रॉन्ग वे. क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट डज द फ्रेज राइड अपॉन मीन्स. राइड अपॉन का मीनिंग क्या होता है. इन द पोएम द फ्रेज राइड अपॉन मीन्स टू फ्लोट इन द विंड.
हवा में तैरना, जो जैसे काइट कैसे राइड अपॉन होता है, मतलब हवा में कैसे उड़ती है, वो तैरती है, इट सीम्स लाइक अ स्विमिंग इन दी विंड, सो दैट इज राइड अपॉन. क्वेश्चन नंबर 4, डज द स्पीकर वॉन्ट टू विजिट न्यू प्लेस, हाउ कैन यू से? स्पीकर को नई नई प्लेसेस का विजिट करना था, आपको क्यों ऐसा लगता है, आप कैसे ऐसा कह सकते हो? येस, द स्पीकर वॉन्ट्स टू विजिट न्यू प्लेसेस बिकॉज ही एक्सप्रेस्ड डिजायर टू सी वॉट लाइज बियॉन्ड द टाउन. ओके, टाउन में क्या क्या है, टाउन के बाद क्या है. एक्चुअली ही वॉन्टेड टू गो प्लेसेस विद द फॉरेन नेम, फॉरेन नेम वाला कोई भी प्लेस हो वहाँ पे उसको जाना था, तो हम बोल सकते थे. दैट्स वाई वी कैन से दैट स्पीकर वॉन्ट टू विजिट न्यू प्लेसेस. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 2 इज थिंक एंड आंसर. क्वेश्चन नंबर 1 अगेन, वॉट वुड द स्पीकर बी एबल टू सी इफ ही वॉज अ काइट, अगर काइट होते तो वो क्या देख सकते. स्पीकर वुड बी एबल टू सी द रिवर वाइंडिंग डाउन इफ ही वॉज अ काइट. रिवर जैसे कैसे ऐसे कव में आगे पीछे होके जा रही है वो देख पाते अगर वो काइट होते तो. इन वॉट वे आर दी शिप्स सिमिलर टू द काइट, काइट में और शिप में क्या सिमिलरिटी है. ओके, लेट्स सी, शिप्स आर ऑल्सो राइड ओवर द स्ट्रॉन्ग विंड्स एज काइट. काइट हम कब उड़ा सकते हैं, जब स्ट्रॉन्ग विंड आता है तभी अच्छे से चल पाएगी जब वहाँ पे विंड होता है. क्वेश्चन नंबर 3, वेयर डज द काइट रीच इन द एंड एंड हाउ डू यू थिंक इट गोज गॉट देयर. लास्ट में काइट कहाँ पे जाती है. द काइट रीच टू सम प्लेस विद द फॉरेन नेम इन द एंड, कहाँ पे जाती है लास्ट में, ऐसे एक प्लेस पे जाती है जिसका नाम वो टाउन का वो प्लेस का नाम फॉरेन कंट्री जैसा हो. ओके, सो दैट्स डन फॉर द क्वेश्चन आंसर. टू राइट डाउन इन देयर इंग्लिश नोटबुक ऑल दीज क्वेश्चन एंड आंसर्स. ओके, इन देयर इंग्लिश नोटबुक.